आई विल रॉक एंड मैम यू विल लाइक मी। ये इतनी इंग्लिश बोली ना, अब ये पैसे मांगेगा आपसे। सर ऐसी कोई बात नहीं है यार, मेरी बात सुनो, शो के प्रोड्यूसर आए फिर वही पुराने फ्रूट रखे हैं तुमने। मैंने तो दोस्त भी बड़े पुराने रखे हुए हैं, वो भी फेंक दूं? पढ़ाई लिखाई की तो बातें होंगी, मेरी थोड़ी तारीफ कर दो सलमान सर के आगे। मैं Please. बताता हूँ। कैटरीना, जब ये पैदा हुआ ना तो नॉर्मली नर्स क्या बोलती है आके, मुबारक को आपके बेबी हुआ है। ये पैदा हुआ, नर्स आके थी, जो भी हुआ इट्स ओके, नाउ मूव ऑन। आप प्लीज चुप रहिए, आज एक एक्टर प्रोड्यूसर से बात करेगा। तो बुला के ला एक्टर को। मैं एक्टर ही हूँ और इधर सोनी टीवी में मेमना बांधा हुआ है। मेमना बहुत क्यूट होता है, बड़े दांतों वाले बकरे।